दोस्तों तो Realme की तरफ से आ चुका है Realme 13 Plus एंड इसके नाम से जरा भी धोखा मत खाना, ये जो Pro Plus वाला वेरिएंट था उसका सक्सेसर या फिर उसका कोई वेरिएंट नहीं है, ये Realme 12 Plus जो आया था उसका सक्सेसर है। तो इतनी बात तो क्लियर हो गई। तो अगर आपने इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया है तो आपने इस फोन के बारे में एक चीज तो सुनी होगी कि इसे ऐसे मार्केट किया जा रहा है कि ये गेमिंग सेंट्रिक फोन है, इसके अंदर आप 90 FPS के अंदर गेमिंग कर सकते हैं, फ्री फायर के अंदर GT मोड का यूज होता है एंड ऐसा कहा जा रहा है कि इसकी गेमिंग बहुत ही बढ़िया है। तो मैंने काफी अच्छे से इसे टेस्ट किया है एंड मेरे सामने काफी सारी बातें निकल के आई है इसकी परफॉर्मेंस को लेकर, इसके कैमरास को लेकर एंड ओवरऑल एक बहुत ही बढ़िया मेरे पास एक कंक्लूजन आया है जो आपको जानना जरूर से चाहिए अगर आप इस फोन को खरीदने की सोच रहे हैं। तो फटाफट से शुरुआत करते हैं इसके लुक से। तो इसका लुक मुझे सिमिलर लगा Oppo Reno 12 Pro से, क्योंकि उसके अंदर भी आपको सेम टू सेम डिजाइन ही देखने को मिली थी। इसके अंदर आपको डिजाइन थोड़ी सी डिफरेंट देखने को मिलती है बट इन द एंड मुझे काफी ज्यादा सिमिलरिटी लगी दोनों के लुक के अंदर। बाकी अगर मैं इसके लुक की बात करूं तो इसका लुक मुझे काफी ज्यादा पसंद आया। अब देखो ये मोबाइल मुझे डिजाइन वाइज काफी ज्यादा बढ़िया लगा बट कलर वाइज में इससे ज्यादा कोई इतना इंप्रेस नहीं हुआ हूं। अब देखो ये एकदम ही सब्जेक्टिव बात है, तुम्हें शायद ये पसंद आ सकता है बट पर्सनली मुझे ये इतना ज्यादा कोई पसंद नहीं आया। बाकी इसके अलावा लुक वाइज मुझे ये इसके अंदर और कोई इशू नहीं लगा, बस कलर वाइज ये कलर मुझे ज्यादा पसंद नहीं आया। इसके अलावा भी दो कलर आते हैं ब्लू एंड ग्रीन, तुम उनमें से भी किसी एक को चूज कर सकते हो, अगर मैं होता तो शायद वहीं जाता। बाकी इसके कैमरा मॉड्यूल के अंदर आपको कोई भी अपग्रेड देखने को नहीं मिलता, यहाँ पर सेम टू सेम आपको कैमरा मॉड्यूल दिया गया है। जैसे आपको Realme 12 के अंदर कैमरा मॉड्यूल दिया गया था सेम टू सेम आपको यहाँ पर कैमरा मॉड्यूल रिपीट करके दिया गया है। बाकी अगर मैं पोर्ट्स एंड बटन्स की फटाफट से आपको बता दूं तो नीचे की तरफ स्पीकर ग्रिल, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, माइक्रोफोन एंड यहाँ पर आपको सिम ट्रे दी जाती है जिसके अंदर आप डुअल नैनो सिम को चढ़ा पाएंगे। ऊपर की तरफ की बात करूं तो सेकेंडरी माइक्रोफोन, एक यहाँ पर और एक स्पीकर ग्रिल यानी कि इसके अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलते हैं एंड 3.5 mm का जैक देखने को मिलता है। एंड अगर मैं राइट हैंड साइड की बात करूं तो वॉल्यूम बटन एंड पावर बटन देखने को मिलता है एंड अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड की बात करूं तो वहां पर कुछ भी नहीं है, एकदम ही प्लेन है। अब देखो ये फोन गेमिंग सेंट्रिक है, इसके अंदर गेमिंग काफी ज्यादा अच्छी हो सकती है, अब होगी या नहीं उसके बारे में भी बात करेंगे तो वीडियो को छोड़ के मत जाना। बट इसका जो बिल्ड है वो मुझे इतना ज्यादा पसंद नहीं आया क्योंकि ये पूरा का पूरा पॉलीकार्बन है, इसके अंदर और कोई मटेरियल का यूज नहीं किया गया है। तो ड्यूरेबिलिटी के मामले में यहाँ पर मैं इतना ज्यादा इंप्रेस नहीं हुआ एंड इसका एक रीजन और ये भी है कि इसके अंदर आपको कोई भी मेंशन ही नहीं किया गया कि इसके अंदर क्या प्रोटेक्शन का यूज किया गया है। बाकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 6.67 इंचेस की 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाली HDR10+ के सपोर्ट वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है जिसकी पीक ब्राइटनेस 2000 नीट तक जाती है। एंड अगर मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताऊँ तो इसकी डिस्प्ले मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। इसके ऊपर अगर आप यूट्यूब के ऊपर वीडियो देख रहे हैं तो 4K HDR के अंदर आप वीडियो को देख पाते हैं, वो चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। एंड इसके कलर्स एंड डिटेलिंग भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, इसके अंदर कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती। बाकी नेटफ्लिक्स के अंदर भी आप HDR का कंटेंट देख पाएंगे तो ये एक चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी। बाकी डिस्प्ले के अंदर मैं बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं हुआ। इसके अंदर अगर आप गेमिंग कर रहे होगे तो डिस्प्ले के अंदर आपको विजिबिलिटी के अंदर आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। अब इसकी गेमिंग के ऊपर आएंगे पर उससे पहले हम कैमरा के बारे में बात कर लेते हैं। तो कैमरा के अंदर मुझे थोड़े बहुत इशू लगे जिसके बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले कौन कौन सा कैमरा है वो मैं तुम्हें बता देता हूँ। बैक साइड में आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा एंड एडिशनली यहाँ पर आपको एक फ्लिकर लेंस दिया जाता है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ लगी। अगर आप डिस्प्ले वगैरह को कैप्चर कर रहे हैं तो उसके अंदर फ्लिकर वगैरह इतना ज़्यादा नहीं आएगा, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी। उसके अलावा फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। अब इसके कैमरास के बारे में बात करें तो कैमरा के अंदर अगर मैं वीडियो की बात करूँ सबसे पहले तो वीडियो के अंदर आप बैक साइड में 4K 30 FPS तक शूट कर पाएंगे एंड अगर आपको 60 FPS के अंदर शूट करना है तो आप 1080p के अंदर जा सकते हैं। एंड फ्रंट में आपको 4K का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, वहां पर आप 1080p 30 FPS के अंदर शूट कर पाएंगे। बाकी वीडियो वगैरह के रिजल्ट की बात करूँ तो वीडियो के रिजल्ट मुझे डिसेंट से लगे। इसके अंदर ऐसी कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तो आपको चीजें देखने को नहीं मिलती जो आपको Realme 13 Pro Plus के अंदर देखने को मिलती है, बट इसके अंदर आपको एकदम ही डिसेंट से कैमरास देखने को मिलता है, जो कि जाहिर सी बात है कि ये एक गेमिंग सेंट्रिक फोन है तो इसका पूरा का पूरा फोकस इसकी गेमिंग के ऊपर ही किया होगा। तो उसके बारे में बात करेंगे, बट उससे पहले मैं फोटोज के बारे में तुम्हें बता देता हूँ। तो फोटोज के अंदर इसकी सैचुरेशन वगैरह मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगे। बाकी डिसेंट से मुझे इसके अंदर फोटोज लगे, जितने भी सारे एग्जाम्पल थे मैं तुम्हें यहाँ पर दिखा रहा हूँ, पोर्ट्रेट के दिखा रहा हूँ, नॉर्मल फोटोज के दिखा रहा हूँ। हाँ, इसके अंदर आपको लग रहा होगा कि एडिशनली आपको जूम लेंस दिया गया है, बट ऐसा कुछ नहीं है, नॉर्मल सा ही डिजिटल आपको जूम देखने को मिलता है। बाकी कैमरास भी मुझे डिसेंट से लगे, इसके अंदर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऐसी कोई चीज नहीं थी, नॉर्मल से आपको कैमरा देखने को मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो सबसे पहले तो इसके अंदर जो चिपसेट दिया गया है MediaTek Dimensity 7300, जो कि 4nm के ऊपर बेस्ट प्रोसेसर है। अब सबसे पहले मैं आगे बढ़ूँ इससे पहले मैं तुम्हें इसकी प्राइस बता देता हूँ। तो Amazon के ऊपर आप इससे 23,000 के अराउंड खरीद पाएंगे एंड अगर आप मेरी लिंक से खरीदते हैं तो आपको थोड़ा सा शायद फायदा हो सकता है एंड थोड़ा सा मेरा भी फायदा हो सकता है। बाकी परफॉर्मेंस के अंदर ये फोन जरा भी डिसअपॉइंट नहीं करता है। अगर आप BGMI खेल रहे हैं तो आप वहां पर 90 FPS के अंदर गेम को खेल
पाएंगे एंड उसके अंदर आपको एकदम ही स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। बाकी इसके अंदर मैंने फ्री फायर को भी खेल के देखा एंड उसके अंदर जो जीटी मोड आता है उसका यूज करने के बाद आपका गेमिंग एक्सपीरियंस काफी ज्यादा स्मूथ हो जाता है। तो जैसे इसकी मार्केटिंग की जा रही है असल में वो बात सच है, इसके अंदर गेमिंग वगैरह आपको काफी ज्यादा अच्छे देखने को मिल जाती है। बाकी जो इसकी मार्केटिंग की जा रही है कि इसके अंदर आपको बहुत ही बढ़िया गेमिंग देखने को मिलती है, तो वो बात सच है, इसके अंदर गेमिंग काफी ज्यादा बड़ी देखने को मिलती है। जैसे इसकी प्राइस है उस हिसाब से बाकी सारे जो फोन आते हैं इसकी प्राइस रेंज के अंदर उन सभी के अंदर इतनी ज्यादा गेमिंग आपको अच्छी देखने को नहीं मिलती। तो इसकी गेमिंग से तो मैं काफी ज्यादा इंप्रेस हुआ। बाकी गेमिंग के अंदर इसके स्टीरियो स्पीकर काफी ज्यादा काम आते हैं। जब मैंने गेमिंग की तो मेरा एक्सपीरियंस इसके स्पीकर के साथ काफी ज्यादा बढ़िया रहा था, मुझे गेमिंग करने में काफी ज्यादा मजा आया था। बाकी इसकी गेमिंग को सपोर्ट करने के लिए क्या इसके अंदर आपको बैटरी भी बढ़िया देखने को मिलती है या फिर नहीं, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर आपको 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है, 80 वोल्ट का चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है, जो मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगा। अगर आप इसके अंदर गेमिंग कर रहे हैं तो बैटरी एंड प्रोसेसर के मामले में यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस जरा भी खराब देखने को नहीं मिलेगी। तो इस वजह से अगर आप इस फोन को बाय करना चाहते हैं तो आप बाय कर सकते हैं। बाकी कनेक्टिविटी की बात करें तो लेटेस्ट वाईफाई, ब्लूटूथ 5.3, NFC का आपको सपोर्ट देखने को मिल जाता है, GPS देखने को मिल जाता है। बस इसके अंदर आपको डेटा ट्रांसफर स्पीड थोड़ी सी कम देखने को मिलती है क्योंकि यहाँ पर आपको UFS 2.0 देखने को मिलता है। एटलीस्ट यहाँ पर अगर 3.0 दिया जाता तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता। बट इन द एंड अगर मैं कंक्लूजन की बात करूँ तो अगर आप गेमिंग सेंट्रिक कोई फ़ोन 20 से 25 हज़ार के अंदर ढूंढ रहे हैं तो ये एक फ़ोन आपकी लिस्ट के अंदर आ सकता है। इसके अंदर इतना तो पोटेंशियल है कि आपकी गेमिंग को ये संभाल पाएगा। बाकी ये था मेरा रिव्यू। मुझे तुम कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि इस फोन के बारे में तुम क्या सोचते हो, क्या तुम इसे खरीदना चाहोगे या फिर नहीं चाहोगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, साथ ही मैं जो बोल रहा हूँ आपको अच्छा लगता है, तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। काफ़ी सारे लोग वीडियोस को देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते, तो जल्दी से प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। हमें जल्दी से जल्दी आगे बढ़ना है। एंड इन सारी बातों के साथ अगर आपको एक और अमेजिंग वीडियो देखना है तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं या फिर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। बाकी मैं मिलूंगा तुम्हें एक और अमेजिंग वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।